दोस्तों, यह बच्चा अपने पापा को लेकर इस रेलवे ट्रैक को पार कर रहा था कि तभी इस व्हील चेयर के दोनों अगले टायर इस रेलवे ट्रैक में फंस जाते हैं और इधर से रेल भी आ रही होती है। तब यह दोनों बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं और चिल्लाने लगते हैं और बहुत कोशिश करने के बाद उनका यह व्हील चेयर नहीं निकलता। तभी इधर से यह आदमी इन्हें इस मुसीबत में फंसा हुआ देखकर कहता है कि अब तो इन्हें कोई भी नहीं बचा सकता। तभी इधर से भी एक आदमी निकलता है और कहता है इनके पास कोई भी हेल्प करने नहीं आ रहा है, मुझे ही जाना होगा। और दोनों इस बात को सोचकर इनके पास आ जाते हैं और इस बच्चे को नीचे जाने के लिए कहते हैं। पर अब आगे इन तीनों के साथ जो हुआ उसे देखकर तो आपके होश उड़ जाएंगे, पर उससे पहले वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब ये दोनों इस आदमी को सुरक्षित निकाल देते हैं और इन्हें डांट लगाकर इन्हें जाने देते हैं। इन दोनों भाइयों के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है।